हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आज हम आपके लिए लेकर आ गए हैं Zebronics Zouk Bar 9551 5.2 चैनल साउंड बार का वीडियो। वैसे अगर आपको इसका डिटेल वीडियो देखना है आप हमारे मेन चैनल पर जाकर देख सकते हैं। हमारे मेन चैनल का नाम है A-Get-Hack। सबसे पहले अगर हम आपको इसकी प्राइसिंग बताएं तो अभी इसका करंट प्राइस चल रहा है 25,000 रुपीज। दोस्तों इस सिस्टम पर हमें 625 वॉट्स RMS का साउंड आउटपुट मिल जाता है। 2 हमें सबवूफर मिल जाते हैं, साउंड बार मिलता है, 2 हमें रियर चैनल भी मिल जाते हैं जो कि बैक में हमारे कनेक्ट होंगे। अगर हम कनेक्टिविटी की बात करें तो इस पर हमें ब्लूटूथ, USB, ऑक्स, HDMI, ARC, ऑप्टिकल ये सब की कनेक्टिविटी मिल जाती है। साथ में ये साउंड बार डॉल्बी ऑडियो को भी सपोर्ट करता है। चलिए अब मैं आपको इसकी ऑडियो क्वालिटी टेस्ट करा देता हूँ। अगर आपको ये शॉट पसंद आएगा तो लाइक कर दीजिए।